Hi friends, welcome to Daily OPSC Learning. Today we are going to learn about the most important topic of ancient history, that is Buddhism. Buddhism evolved as a reaction to Brahminical supremacy of the Vedic period, that is the supremacy of the Vedas. Why? Because during the Rigvedic and later Vedic period, especially the later Vedic period, sacrifice become very important, or the rituals, they become very complex, and that is why only the Brahmins or the specialized groups of people, they could do or they could practice the rituals, and the normal people were not able to practice it. And that is why Buddhism or Jainism, all these sects, they were against the normal this tendency of Brahminism. So the first important thing is Gautam Buddha. He was born in 563 BC, or this is controversial, so it is not important, don't learn the dates. He belonged to Shakya Kshatriya clan. हमने देखा था कि महाजनपदा के टाइम पे देयर वर टू टाइप्स ऑफ किंगडम, दैट इज द फर्स्ट टाइप वाज मोनार्की एंड द सेकंड टाइप वाज गणराज्य. गणराज्य मींस ओलिगार्की, रूलिंग ऑफ ऑल द किंग्स और मल्टीपल किंग्स, एंड दिस शक्य क्लैन बिलोंग टू दैट गणराज्य, एंड दैट इज व्हाई दिस प्रोग्रेसिव थॉट्स इवॉल्वड. नाउ गौतम बुद्ध वाज बोर्न इन लुम्बिनी एंड एट द एज ऑफ 29 ही लेफ्ट हिज हाउस. दिस phenomenon is known as Mahabhinishkramana. So ye yaad rakhiyega. His first teacher was Alara Kalama. Ye PT aata hai bahut sare exams mein, jaise for example state ke PSC ke exams mein aata hai ye. UPSC mein to nahi aayega. Ye yaad rakhiyega ki he was the contemporary of Bimbisar, that is Bimbisar belonged to Haryanka dynasty of Mahajanapada period. To ye yaad rakhiyega. So Gautam Buddha belonged to Bimbisar region, Rin. Then after that, अब ये four aspects of Buddha's life, ये याद रखिएगा. The first is birth. His birth, इसका symbol जो है, that is bull and lotus. ये PT pointer है, 5-star pointer, ये आपको याद ही करना है. His birth is signified by lotus and bull. At the age of 29, he renounced everything and he left from home. That is why this is known as Mahabhinishkram, वो हमने पहले ही देख लिया है. And it is symbolized by horse, क्योंकि वो horse में चले गए थे. Nirvana, at the age of 43 or 49, he got enlightenment, and that period is known as Nirvana or Sambodhi. This is signified by Bodhi tree. Then the fourth part was Dhamma Chakra Pravartan. It was signified by wheel, and Dhamma Chakra Pravartan means it was the first sermon given by Buddha at Sarnath, that is in UP. Then after that, Mahaparinirvana. Mahaparinirvana means the death of Gautam Buddha, and that is why it is signified by the stupa. Stoop jo hamare already hota hai, Amravati stoop, Sanchi stoop, etc. etc. And he died at Kushinagar. Ye bhi UP mein. Then after that we are going to learn about the what Buddha told. Ab ye yaad rakhna ki Buddhism, principles of Buddhism is these things, that is meditation. He focused on meditating and giving or promoting the middle path and not extreme path. Jainism bolta tha ki extreme paths lena hai, lekin Buddhism bolta tha ki you can also live your present life, that is bachche baal bachcho ke sath bhi aap reh sakte ho, and you can achieve nirvana or moksha. These are all the same things. Then he also focused on ahimsa, that is non-violence. He believed in transmigration of the soul, but he did not say that the thing which is transmigrating in soul or Atman. He said that the character or the personality of the person is transmigrated from one person to another. That is why ye yaad rakhiyega, ye PT pointer hai. Kyunki later Vedic period, they believed that later Vedic period religion mein transmigration of the soul hota hai, not the personality or character. But Buddhism said personality ka transmigration hota hai. It was an egalitarian society. ठीक है, it did not believe in Varna system, it did not answer anything about God. Buddha did not answer anything about God. He did not accept the authority of Vedas, and it was very practical, as is given by the middle path. Now after that we'll come to the doctrine of Buddhas. Buddhism said to achieve Nirvana we have to go towards the fourfold path and eight Ashtangika Marga. अब फोर डॉक्ट्रिन क्या थे उसके?
उसने बोला, उन्होंने बोला, गौतम बुद्ध, he said कि there is dukkha, that is there is sorrow in this world. Then after that he said dukkha samudaya, that there is a cause of sorrow, that desire is the cause of all the sorrows. Dukkha nirodh, he said कि that desire or that sorrow can be controlled or it can be removed. And for removal of that, he gave Ashtangika Marg, that is the middle path, to achieve the Nirvana. He also focused on three Ritna, that is three jewels of Buddhism. This is Buddha, Dharma and Sangha. एक music सुनते होंगे जब आप किसी Buddhist function में या किसी friend के गए हो, Buddham Sharanam Gacchami, Dharmam Sharanam Gacchami, Sangham Sharanam Gacchami. So this is the three Ratna of Buddhism. Then we are going to learn about the Buddhist literature. There are two types of literature. First is vernacular literature, that is Pali. Remember one thing, this Buddhism or Jainism, they believed in imparting the lectures in their vernacular languages of the people. So that is where they could connect with the masses more. Now Buddhism took the vernacular language of Pali and Jainism took it as Prakrit. So ye aap dono mein difference yaad rakhiye, Buddhism and Jainism mein. Pali language mein, there is this book of three पीटकास, दैट इज थ्री पीटकास इसे कहते हैं. एंड थ्री पीटका में फर्स्ट इज विनय पीटका, सेकेंड इज सुप्त पीटका एंड थर्ड इज अभिधम्म पीटका. विनय पीटक बिलोंग्स टू मोनास्टिक कोड, इट वॉज कंपाइल्ड बाय उपाली. एंड सुप्त पीटका इज बुद्धा सेइंग्स और हिज टीचिंग्स एंड इट इज कंपाइल्ड बाय आनंद, हिज डिसाइपल. अभिधम्म पीटक इज द रिलीजियस डिस्कोर्सेस ऑफ द बुद्धा. एंड जितने भी अंगुत्तर निकाय, दिग्घ निकाय, ये सब जो बुक्स है, दैट इज अ सब पार्ट ऑफ अभिधम्म पीटक. देन द सेकेंड बुक इज मिलंद पानो. अगर आपने मेरा लेक्चर सुना होगा तो मैंने बताया था कि इंडो ग्रीक एम्पायर में मिनेंदर करके एक किंग था. सो मिनेंदर एंड ही वॉज कन्वर्टेड इन टू बुद्धिज्म बाय नागासेन और नागार्जुना. एंड देयर डिस्कशन वॉज मैंशन विद दिस मिलंद पानो विच वॉज रिटन बाय नागासेन. देन दीप वंश एंड महावंशा, दिस वॉज द श्रीलंकन क्रॉनिकल्स, जिसमें बुद्धिज्म के बारे में अभी बताया गया है. देन आफ्टर दैट कम्स संस्कृत लिटरेचर. संस्कृत लिटरेचर में अश्वघोष, दैट इज अश्वघोष वॉज अ पर्सन हु बिलोंग इन दिस टाइम एंड ही रोट बुद्ध चरित्र, सौरानंद एंड सरिपुत्र. देन इन दैट पीरियड बुद्धघोष ऑल्सो बिलोंग्ड. बुद्धघोष रोट विष्णु धमगा एंड सुमंगल वासिनी, ये लिखा था बुद्धघोष ने. नागार्जुन रोट करैका, सो ये आप याद रखिए. एवरीथिंग इज नॉट इम्पॉर्टेंट इन दिस, दिस पीटका इज आर इम्पॉर्टेंट, दिस इज अ पीटी पॉइंटर. मिलिंद पानो इज इम्पॉर्टेंट, अश्वघोष इज इम्पॉर्टेंट, बस दीज थ्री थिंग्स आर इम्पॉर्टेंट. एवरीथिंग यू शुड नॉट रीड और लर्न. Now we are going to learn about the four councils of Buddhism. Now guys, these four councils were the most important aspect of the Buddhism. It is a PT pointer. Why? Because the first council was at Rajgriha. The second council was at Vaishali, third at Pataliputra, fourth at Kundalban and in Jammu and Kashmir. The first council was during the time of Ajat Shatru. He was a Haryanka dynasty king and Ajat Shatru at organized the Rajgriha Council. His head was Mahakashyapa. Head याद रखने की जरूरत नहीं है, but क्या important है, कहाँ पे हुआ था and क्या उसका outcome निकला. तो Sutta Pitaka and Vinaya Pitaka was formed during the first Buddhist Council. During the second Buddhist Council at Vaishali, Kalashok was the head. और during Shishunag dynasty, Shishunag जो है उसका king था Kalashok. During second Buddhist Council, two सब पार्ट्स ऑफ बुद्धिज्म इमर्ज्ड, दैट इज स्थविरवदिन्स एंड महासंगिका. इनमें डिस्प्यूट हो गया. इन्होंने बोला कि स्थविरवदिन ने बोला कि देयर आर 10 रूल्स दैट एनी बुद्धिस्ट पर्सन शुड फॉलो, बट महासंगिका ने बोला कि देयर इज नो नीड ऑफ फॉलोइंग एनीथिंग. बस नाउ द थर्ड काउंसिल वॉज एट पाटलिपुत्र. इट वॉज ड्यूरिंग द टाइम ऑफ अशोका एंड द हेड वॉज मोगलीपुत्र दिशा, ये याद रखना. एंड ड्यूरिंग थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल अभिधम्म पीटक वॉज फाउंड. तो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल में फर्स्ट टू एंड थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में थर्ड. अब कुंडलवन में क्या हुआ, कुंडलवन में ये हुआ कि वासुमित्र, ही वॉज द हेड ड्यूरिंग कनिष्क रूल और कुशान रूल.
अब इसमें क्या हुआ कि हीनयान एंड महायान दोनों अलग अलग सेक्ट इमर्ज हुए। अब हीनयान क्या कहता था ये हम यहां पढ़ेंगे। सबसे पहले हीनयान कहता था कि ही इट बिलोंगड इन द ओरिजिनल, इट बिलीव्ड इन द ओरिजिनल टीचिंग ऑफ द बुद्धा। उन्होंने कहा कि जो यहाँ के टीचिंग्स है दैट इज मिडल पाथ एंड नो ईटिंग ऑफ मीट, इसने बोला था कि नो ईटिंग ऑफ मीट, अल्कोहल वगैरह वो सब कंज्यूम नहीं करना है, कुछ भी नहीं। तो सेकंड इज इट डिड नॉट बिलीव इन आइडोलेट्री, बुद्धा आल्सो डिड नॉट बिलीव इन आइडोलेट्री, ही बिलीव्ड इन वर्शिपिंग ऑफ द सिंबल्स, दे बिलीव्ड इन टीचिंग इन प्राकृत सॉरी पाली लैंग्वेज, इट वॉज फोकस्ड और इट वॉज प्रिवेलेंट इन द सदर्न इंडिया दैट इज श्रीलंका बर्मा थाईलैंड इंडोनेशिया वगैरह इस जगह था। सो दिस वॉज द पार्ट ऑफ हीनयान बुद्धिज्म और हीनयान सेक्ट ऑफ बुद्धिज्म। अब दो सब्जेक्ट्स इसमें कौन से थे, फर्स्ट वॉज वैभाषिका एंड सेकेंड वॉज स्वतंत्रिका। ये कोई नहीं पूछेगा, बस आप ये इतना याद रखिए कि हीनयान क्या कहता था। देन आफ्टर दैट हमने एक सेकेंड लेक्चर में जो देखा है उसमें हमने पढ़ा था कि इंडो ग्रीक्स कुशांस स्किदियंस शकाज वगैरह ये सब आए थे नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया से, एंड वी हैड टू एसिमिलेट दीज पीपल इन टू द सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी, एंड दैट इज वाई कनिष्क वॉज ऑल्सो कुशान रूलर। सो दैट इज वाई ये आप याद रखिए कि टू एसिमिलेट और टू इंटीग्रेट द आउटसाइडर्स इन टू द इंडियन सोसाइटी दिस महायानिज्म इवॉल्व। वाई? बिकॉज इनके जो कल्चर था जैसे कनिष्क या फिर जो भी इंडो ग्रीक्स वगैरह थे उनके कल्चर थे वो मीट खाते थे, वो आइडल्स में मानते थे, उनको लोकल लैंग्वेज नहीं समझती थी, उस वजह से महायानिज्म इवॉल्व। एंड महायानिज्म कहता था कि वील मॉडिफाई और वील कंटेम्पराइज बुद्धा टीचिंग्स इनटू इंडियन सिनेरियो। अब इंडियन सिनेरियो क्या था, द फर्स्ट वॉज दे बिलीव्ड इन आइडोलेट्री, सेकेंड वॉज दे बिलीव्ड इन मीट ईटिंग, थर्ड वॉज दे बिलीव्ड इन इम्पार्टिंग लेक्चर्स इन संस्कृत। दे बिलीव्ड कि अब मिडल पाथ लेने की जरूरत नहीं है, अब एक नया पोस्ट उन्होंने क्रिएट किया बाय द नेम ऑफ बोधिसत्वा। अब बोधिसत्वा का क्या काम होगा, बोधिसत्वा वॉज द न्यू बुद्धा, एंड न्यू बुद्धा वॉट डिड दे डू, वो लोग मरेंगे नहीं, वो लोग तभी मरेंगे जब उन्होंने इंडियंस या फिर जितने भी इंडियंस है उन्हें सबको निर्वाण नहीं दिला दिया, तब तक ये मरेंगे नहीं, दे विल नॉट डाय और देयर मेन एम इज टू अचीव निर्वाण फॉर ऑल द पीपल ऑफ द कंट्री एंड आफ्टर दैट दे विल डाय। दिस मायानिज्म वॉज इम्पार्टेड और स्प्रेड टूवर्ड्स द चाइना कोरिया जापान वगैरह ये सब एरियाज में ये लोग स्प्रेड थे। अब इसमें भी दो तरह के महायानिज्म में सब्जेक्ट्स हम लोग पढ़ते थे, फर्स्ट वॉज मध्यमिका और शून्यवाद विच वॉज डेवलप्ड बाय नागार्जुना, एंड सेकेंड वॉज विद्यानवाद और योगाचारा विच वॉज डेवलप्ड बाय मैत्रेय और आसन, दे वर ऑल्सो द डिसाइपल्स। सो ये आप याद रखिएगा। अब इसमें बोधिसत्वास हम लोग पढ़ते हैं, बोधिसत्वास याद देखिए आप, दिस इज अ पीटी पॉइंट, लास्ट ईयर पीटी में ऑलरेडी क्वेश्चन आया था मैत्रेय पे, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसके पहले भी एक बार अवलोकितेश्वर पे क्वेश्चन आ चुका है। अब देयर वर सिक्स टाइप ऑफ बोधिसत्वास, द फर्स्ट वन वॉज वज्रपाणी, वज्रपाणी मतलब होल्डर ऑफ द थंडरबोल्ट, सेकेंड इज अवलोकितेश्वर और पद्मपाणी, एज द नेम गोज अवलोकितेश्वर मतलब जो ऊपर है और जो नीचे दिख रहा है, द वन हु लुक्स डाउन एंड इन हिज हैंड देयर इज अ लोटस, सो लोटस वेयरर, मंजूश्री व्हिच मींस ही होल्ड्स अ बुक एंड इट सिग्निफाइज स्पिरिचुअल परफेक्शंस, द फोर्थ वन वॉज मैत्रेय, मैत्रेय मीन्स फ्यूचर बुद्धा, जो लास्ट ईयर पीटी में आ चुका है क्वेश्चन, क्षितिगृह विच मीन्स पर्गेटरी एंड अमिताभ, जो अमिताभ बच्चन का नाम है दैट इज अ बोधिसत्वास नेम, और अमितायुष्य इट बिलोंग्स टू हेवन। अब ये तो हो गया बोधिसत्वा, सेक्ट्स ऑफ बुद्धिज्म, सेक्ट्स ऑफ बुद्धिज्म में हम लोग वापस आ जाते हैं, सेक्ट्स ऑफ बुद्धिज्म में द थर्ड सेक्ट वॉज वज्रयान, वज्रयान मतलब इसमें जो है ना तांत्रिसिज्म इन्वॉल्व आ गया था। अब तांत्रिसिज्म के लिए हमें कल्चर का वेट करना पड़ेगा, लेकिन सिंपल में बता देता हूं कि दे बिलीव्ड इन सैल्वेशन बाय मैजिकल पावर्स, सो उनका एक नई डिवाइन क्रिएचर आई जिनका नाम था तारा, एंड इट वॉज प्रेवेलेंट इन द ईस्टर्न इंडिया दैट इज बिहार वेस्ट बंगाल वगैरह ये सारा एरिया में प्रेजेंट था। द फोर्थ वन वॉज थेरीगाथा, थेरीगाथा वॉज द बुक और कंपाइलेशन ऑफ द एल्डर नंस ऑफ संघा, जो यहाँ पे संघा है थ्री रत्ना उसमें एल्डर नंस। अब बुद्धिज्म में पीपल दैट इज मेल और फीमेल दोनों आ गए थे, वाई? बिकॉज इनकी जो फॉस्टर मदर थी उन्होंने इन्हें कन्विंस किया था बुद्धा को कि आप प्लीज जो विमेन है उनको भी आप इन्वॉल्व कीजिए, सो दैट इज वाई बुद्धा अलाउड विमेन ऑल्सो इन देयर संघा।
नाउ आर्किटेक्चर कैसा था बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर, ये याद रखिए कि स्तूपा सिग्निफाइज द रिलिक्स ऑफ द बुद्धा और इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट मॉन्क्स, सो ये आप याद रखिएगा। एंड दैट इज वाई स्तूपा जो था उसके नीचे, जैसे फर्स्टली तो अवशेष होते थे बुद्धा के, एंड उसके बाद में जो बोधिसत्वास के, फॉर एग्जाम्पल तीर्थ अगर हुआ तो तीर्थ को नीचे वो जमीन में डाल देंगे एंड उसके ऊपर एक बड़ा सा स्तूपा क्रिएट करेंगे। सो ये आप याद रखिएगा। देन आफ्टर दैट चैत्य वॉज द प्रेयर हॉल एंड विहार वॉज द रेसिडेंसी, ये ऑलरेडी पीटी में क्वेश्चन आ चुका है तो ये आप ध्यान रखिए। अब बुद्धिस्ट हम लोग देखेंगे बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटीज कहाँ कहाँ पे थी, तो सबसे पहले तो नालंदा जहां पे ह्युत्सन वगैरह पढ़ने आए थे। नालंदा यूनिवर्सिटी वॉज फाउंड बाय कुमार गुप्ता वन, ये हम गुप्ता एम्पायर जब पढ़ेंगे तब हम पढ़ेंगे, लेकिन आप इतना ही ध्यान रखिए KG1 मतलब कुमार गुप्ता वन। विक्रमशिला वॉज फॉर्म्ड ड्यूरिंग धर्मपाल, दैट इज पाला डायनेस्टी जो थी वो ईस्टर्न इंडिया बिहार बंगाल यहाँ पे थी। एंड वल्लभी वॉज फॉर्म्ड बाय मैत्रक रूलर विच वॉज वल्लभी इज इन गुजरात। अब बुद्धा के जो बुद्धिज्म थे, बुद्धिज्म के पेट्रॉन्स कौन थे, पेट्रॉन्स मतलब कौन कौन किंग सपोर्ट करते थे बुद्धा को। द फर्स्ट वॉज बिंबिसार ऑफ हरियंका डायनेस्टी, अजात शत्रु ऑफ हरियंका डायनेस्टी, अशोका ऑफ मौर्य डायनेस्टी, मिलिंद ऑफ इंडो ग्रीक्स, कनिष्क ऑफ कुशान रूलर्स, देन हर्षा ऑफ हर्षवर्धन और पुष्यभूति डायनेस्टी। ही बिलीव्ड इन महायान, उन्होंने असेंबली क्रिएट की थी कनौज असेंबली फॉर द पॉपुलराइजिंग ऑफ महायानिज्म ड्यूरिंग ह्यूज संघ, तो उनके लिए उन्होंने कनौज असेंबली क्रिएट की थी। देन पाला जो धर्मपाल वगैरह जो थे, इन्होंने तो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी बनाई है, सो दैट इज वाई पाला रूलर्स ऑल्सो फोकस्ड ऑन बुद्धिज्म। सो दिस इज ऑल अबाउट द बुद्धिज्म एंड इट्स इम्पैक्ट और एवरीथिंग अबाउट बुद्धिज्म। आई डोंट थिंक इसके बाहर फैक्चुअल पार्ट में कुछ UPSC में आएगा। थैंक यू गाइज, प्लीज सॉल्व द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर टू नो दैट इफ यू आर गोइंग ऑन द राइट ट्रैक और नॉट, एंड यू विल रियलाइज दैट प्रीवियस 10 ईयर्स के क्वेश्चन आप इन्हीं एक माइंड मैप से आराम से छुड़ा सक रहे हो, एंड इट इज मोर देन इनफ। अगर हिस्ट्री में अगर 15-20 क्वेश्चन भी आते हैं कंबाइंड हिस्ट्री में, एंड उसमें से अगर हम लोग 10-15 क्वेश्चन भी करते हैं विद मिनिमम दैट इज मिडिवल इंडिया का 1.5 आवर लेक्चर एंड इसके अराउंड 1.5-2 आवर्स का लेक्चर होगा, 3 घंटे के लेक्चर्स में मल्टीपल टाइम रिविजन करके हम लोग अराउंड 10 क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, तो इससे ज्यादा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आई डोंट थिंक कहीं मिलेगा आपको। थैंक यू गाइज, जय हिंद।